तोता एक समझदार पक्षी है जिसे पालतू बनाना बहुत आसान है। तोता दुनिया का फेमस पक्षी है। तोते का वैज्ञानिक नाम सितकोला कैमरी है। तोता एक बुद्धिमान पक्षी है जिसे आप बात करना सिखा सकते हैं और ये मनुष्य की आवाज को मिमिक्री भी कर सकती है। तोता उसके रंग और मुड़ी हुई लाल चोंच से पहचाना जाता है। नर और मादा तोते जोड़ा बनाकर रहते हैं। अब तक तोते का 350 से ज्यादा प्रजातियां की खोज की जा चुकी है। आपको इस वीडियो अच्छी लगी तो लाइक शेयर करें और चैनल में नए हो तो चैनल को सब्सक्राइब करें ताकि ऐसी वीडियो आपको मिलती रहेगी।